इन जूसी अफगानी चिकन मोमो के बारे में तो शायद अफगानिस्तान वालों को भी पता नहीं होगा। देहरादून के कोलागढ़ रोड में इवनिंग टाइम में मिलते हैं ये चिकन अफगानी मोमो और इस फूड ट्रक का नाम है अमीगोज फूड। वैसे तो यहाँ बहुत कुछ मिलता है लेकिन मेरा फेवरेट है ये अफगानी चिकन मोमो और ये अफगानी चिकन लॉलीपॉप। एंड ट्रस्ट मी, एक बार खाओगे ना तो उंगलियां चाटते रह जाओगे। और यहाँ इवनिंग में कितनी भीड़ लगती है आप देख ही सकते हो। तो जिसने अमीगोज का फूड ट्राई किया है वो कमेंट सेक्शन में अपनी फेवरेट डिश बताओ, और जिसने ट्राई नहीं किया तो आप किस चीज़ का इंतजार कर रहे हो, जाओ और ट्राई करो और फॉलो करो देहरादून फूडीज को। बाय।